एक बार एक सूखा तालाब था जिसमें सिर्फ एक आखिरी बूंद पानी बची थी। पास ही एक छोटी सी प्यास से जूझती चिड़िया आई और उस बूंद को देखती रही, लेकिन पी नहीं सकी। उसने सोचा, अगर मैंने इसे पी लिया तो बाकी कोई क्या करेगा। बूंद ने कहा, तू मुझे पी ले, मैं किसी एक को तो बचा सकूं। चिड़िया ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, नहीं, तू ऊपर उड़ जा और बादल बन जा, शायद तू सबको बचा सके। बूंद हवा में उड़ गई, बादल बनी, फिर बारिश बनकर लौट आई। तालाब फिर से भर गया और चिड़िया आसमान से मुस्कुराती रही। सीख, बलिदान छोटा लगे पर असर बहुत बड़ा कर जाता है।